सबसे पहले हम चेक करेंगे रेफ्रिजरेटर की मेन पावर सप्लाई और साथ में हम चेक करेंगे कंप्रेसर की जो कॉइल है उसको भी, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि आपके कंप्रेसर की कॉइल अगर कोई ख़राब हो गई हो। तो यहाँ पे हम यूज़ लेंगे मल्टीमीटर का और मल्टीमीटर को सेट करेंगे हम कंटिन्यूटी पे। तो वहाँ पे अगर आपके रेफ्रिजरेटर की कॉइल सही होगी तो वो बीप का साउंड करना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि यहाँ पे हमें कॉइल इसलिए चेक करनी होती है कि कंप्रेसर में हो सकता है कि आपकी कोई कॉइल फॉल्ट हो गई हो जिससे वो प्रॉपर्ली एम्पेयर ना ले रहा हो। और यहाँ पे साथ में ही अटैच होती है रिले, तो रिले को भी चेक करना है। जब आप इनको चेक करो उस टाइम आपकी रेफ्रिजरेटर की मेन पावर सप्लाई है वो ऑफ रहेगी, उसको ऑन नहीं करना है। तो ये चेक करने के बाद में हम रेफ्रिजरेटर को करते हैं ऑन, और उसके बाद में अभी आप देख रहे हैं वो है फ़िल्टर। यहाँ पे फ़िल्टर लगा रहता है। हो सकता है कि आपका कंप्रेसर ठीक हो लेकिन उसके अंदर गैस ख़त्म हो गई हो, या फिर आपका जो फ़िल्टर है वो चौक हो गया हो कचरे की वजह से, कई बार ये रुक जाता है। तो यहाँ पे हम कंडेंसर जो है उसको भी साथ में चेक करते हैं कि वो हिट हो रहा है प्रॉपर्ली। जो आप पीछे ये जाली से देख रहे हैं ये कंडेंसर है, यहाँ पे इसको चेक करना होता है कि प्रॉपर्ली हिट कर रहा है या नहीं कर रहा है। और साथ में हम फ़िल्टर को भी देखते हैं कि फ़िल्टर भी ठंडा हो रहा है या नहीं हो रहा है। और हम फिर चेक करते हैं फ्रीजर को भी कि फ्रीजर जो है वो कोई रिस्पॉन्स उसमें आ रहा है नहीं आ रहा है। हो सकता है कि थोड़ा टाइम लगाए, लेकिन वो हिट अगर हो रहा हो तो यहाँ पे दो रीज़न है कि आपका जो कंप्रेसर है वो या तो उसमें गैस ख़त्म हो गई है, फिर आपका जो फ़िल्टर वो चौक हो गया है। तो यहाँ पे हम फ़िल्टर का जो चौक है उसको हम थोड़ा हिट करते हैं जिससे वो इसमें जो कचरा फंसा है वो बाहर निकल जाए। जैसे उसमें हवा का फिर प्रेशर आए तो बाहर निकल जाए। तो यहाँ पे उसको हिट करने के बाद में हम फिर से उसको पावर सप्लाई देते हैं, और पावर सप्लाई देने के बाद में हम चेक करते हैं कि जो फ़िल्टर है वो अच्छे से काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो उसको थोड़ा थोड़ा बीच में हिला भी लेते हैं, थोड़ा चोट कर लेते हैं उसके ऊपर, जिसमें उसमें कचरा जो भी है वो कहीं ना कहीं फिर अटका हुआ हो तो वो निकल जाए बाहर। तो यहाँ पे हम फिर से चेक करते हैं बारी बारी से, सारी जो भी इसमें पाइपें लगी हैं उनको भी चेक करना होता है। कुछ कूलिंग की भी है, कुछ हीटिंग की भी है। ये जो अभी चेक हो रहा है कंडेंसर है जो कि हीट होता है। फिर हम फ्रीजर को भी चेक करते हैं साथ में कि फ्रीजर है वो प्रॉपर्ली अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, कि वो ठंडा हो रहा है नहीं हो रहा है, वो भी हमें चेक करना होता है। तो यहाँ पे जो है ये फ़िल्टर है, और ये जो पाइप आप देख रहे हैं ये पाइप रेफ्रिजरेटर से जो फ्रीजर है उससे रिटर्न आती है, और ये है कंडेंसर। ये पूरा का पूरा हीट होता हुआ पीछे से जालीनुमा और फिर ये जाता है आपके फ़िल्टर में। तो यहाँ पे जो गर्म हवा वो लिक्विड में आती है और फिल्टर में आता है वो, और फिल्टर फिर उसको पतली जो पाइप है उसके थ्रू वापस फ्रीजर में भेजता है। ये जो अभी आप देख रहे हैं ये पतली पाइप ये ठंडी हवा को फ्रीजर में भेजता है, और फिर फ्रीजर से एक रिटर्न पाइप आती है जो कि कंप्रेसर में कनेक्ट होती है। ये जो फ्रीजर से आ रही है वो रिटर्न पाइप है जो कंप्रेसर में कनेक्ट होती है। तो जो हीट होती है कंप्रेसर की, जो फ्रीजर की, वो आपके कंप्रेसर में आती है। यहाँ से ये जो है ये चार्जिंग है, यहाँ से जो गैस है वो डाली जाती है। और ये भी देखना होता है कि कंप्रेसर जो है अगर उसके अंदर गैस प्रॉपर्ली बन रही है तो यहाँ से जब आप इसको खोलते हैं तो यहाँ से गैस निकलती है। अगर यहाँ से गैस नहीं निकली है तो मतलब कंप्रेसर में जो गैस है वो नहीं है और वो प्रॉपर्ली उसको फ्रीजर को ठंडा नहीं कर पा रहा है। तो यह जो सोल्यूशन है ये होता है कि चौक भी हो सकता है फ़िल्टर है, या फिर आपका गैस है वही फ़िल्टर है। यहाँ पे हमारे जो है वो चौक जो फ़िल्टर है उसमें चौक आया हुआ था, मतलब उसमें कचरा आया हुआ था। तो यहाँ पे हिट करने के बाद में वो अच्छे से काम करना उसने शुरू कर दिया है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।